हाँ जी प्यारे विद्यार्थियों, ये बेटा जिहड़ा तुहाडा नज़र आ रहा है दसवीं क्लास का 17/9/2021 नूं जिहड़ा पेपर होया सी उहदा सल्यूशन है। पहले नंबर ते जिहड़े विद्यार्थी ने वाले पेपर दिता है वो ये चैक कर लैणगे भी उन्हां दे किन्ने प्रश्न ठीक रहे। दूजा ये वाला जिहड़ा पेपर है ये तुहाडा जिहड़ा पैस का पेपर नैस का पेपर होना है 12 नवंबर नूं, उहदे लई भी बहुत जरूरी है। तो जिहड़े तुहाडे भविख च पेपर होने ने ਜਾਂ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਦੇਖਣਗੇ 10ਵੀਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 9ਵੀਂ ਵਾਲੇ 8ਵੀਂ ਵਾਲੇ, ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਵੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲਾਹੇਵੰਦ ਹੈ ਇਹ ਬੇਟਾ। ਦੋਨੋਂ ਮੀਡੀਅਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਆ ਹੀ ਰਿਹਾ, ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਮੀਡੀਅਮ 'ਚ, ਮਤਲਬ ਦੋਨੋਂ ਮੀਡੀਅਮ ਦੇ ਬੱਚੇ ਪੇਪਰ ਦੇਖ ਕੇ ਫਾਇਦਾ ਲੈ ਸਕਦੇ। ਪਹਿਲੇ ਸਵਾਲ ਦੇਖੋ, ਦਾ ਰੂਟਸ ਆਫ ਦਾ ਕੁਐਸਚਨ PX² + QX + R, ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਸਮੀਕਰਨ ਹੈ ਬਰਾਬਰ 0। ਕਈ ਵਾਰੀ ਵਿਜੀਬਿਲਿਟੀ ਘੱਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਨਾਲ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬੋਲਡ ਕਰਕੇ ਵੀ ਲਿਖ ਦਿੰਦਾ। ਇਹਦੇ ਜਿਹੜੇ ਰੂਟਸ ਨੇ ਉਹ ਕਿੱਦਾਂ ਦੇ ਹੋਣਗੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਫਾਰਮੂਲਾ ਪਤਾ, ਕਈ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਬਲੈਕ ਨਾਲ ਲਿਖ ਰਿਹਾ ਉਹ ਇਹਦਾ ਪਤਾ, ਬਸ ਇੱਥੋਂ ਹੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਕਨਫਿਊਜ਼ਨ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਏ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਪੀ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ, ਬੀ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਕਿਊ ਆ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਸੀ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਆਰ ਆ ਰਿਹਾ। ਉਹ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਫਾਰਮੂਲਾ ਹੀ ਪਤਾ, -B + -2 ( 4AC / 2A। ਦੇਖੋ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਬੀ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਕੀ ਲਿਖ ਦਿਓ, ਕਿਊ ਕਿਊ ਸਕੇਅਰ -4A। ਏ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਕੀ ਹੈ ਪੀ, ਸੀ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਕੀ ਹੈ ਆਰ, ਇੱਥੇ ਏ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਕੀ ਹੈ ਪੀ। ਮਤਲਬ ਤੁਹਾਡਾ ਫਾਰਮੂਲਾ ਕੀ ਬਣ ਗਿਆ, -Q + -, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਮੈਂ ਹਟਾ ਦਾਂ ਤਾਂ ਫਾਰਮੂਲਾ ਕੀ ਬਣ ਗਿਆ, ਦੇਖ ਹੀ ਲਓ ਜਿਹੜਾ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ, -Q + -, Q² / 4PR / 2P। ਤਾਂ ਥਰਡ ਆਪਸ਼ਨ 'ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਨੇ ਟਿੱਕ ਲਾਉਣਾ ਸੀ। ਸੇਮ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਸੀ, ਆਹ ਦੇਖੋ ਜੋ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ, ਉੱਥੇ ਮੂਲ ਲਿਖਦੇ ਇੱਥੇ ਰੂਟ ਲਿਖਦੇ ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਹੀਂ। ਦੂਜਾ ਸਵਾਲ ਹੈ ਪ੍ਰੇਖਣਾਂ ਦਾ ਮੱਧਮਾਨ ਪਤਾ ਕਰੋ, ਮੀਨ ਪਤਾ ਕਰਨਾ। ਪ੍ਰੇਖਣ ਕੀ ਨੇ, M+3A, M+A, M, M-A, M-3A। 5 ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਜੀ, ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਦੇਖੀਏ। ਆਹ 3 ਜੋੜਦਾ, ਆਹ 3 ਘਟਾਓਦਾ, ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਜੋੜ ਕਰੂੰਗਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੱਟ ਹੋ ਜਾਣਾ, ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਣਾ। ਆਹ ਵੀ ਜੋੜਦਾ, ਆਹ ਮਾਈਨਸ ਦਾ, ਇਹ ਵੀ ਕੀ ਹੋ ਜਾਣਗੇ ਖਤਮ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਜੋੜ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਾ ਪ੍ਰੇਖਣਾਂ ਦਾ ਜੋੜ ਵਟੇ ਗਿਣਤੀ, ਮੀਨ ਮੱਧਮਾਨ ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਮੀਨ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ, ਅੰਕੜਿਆਂ ਦਾ ਜੋੜ ਵਟੇ ਅੰਕੜਿਆਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ। ਸਾਰਿਆਂ 'ਚ ਕੀ ਬਚ ਗਿਆ ਪਿੱਛੇ, ਐੱਮ, ਜਾਣੀ ਕਿ ਕਿੰਨੀ ਐੱਮ ਆ, 5 ਐੱਮ ਵਟੇ 5, 5 ਨਾਲ 5 ਕੱਟਿਆ ਕਿੰਨਾ ਬਚ ਗਿਆ ਐੱਮ, ਤਾਂ ਮੱਧਮਾਨ ਕਿੰਨਾ ਆ ਗਿਆ ਐੱਮ। ਇੱਥੋਂ ਸਿੰਪਲੀ ਕਈ ਬੱਚੇ ਐਵੇਂ ਹੀ ਕਰ ਲੈਂਦੇ, ਦੇਖੋ ਦੋਨੇ ਪਾਸੇ ਸੇਮ ਹੈ ਕੱਟ ਦਿਓ, ਫਿਰ ਦੋਨੇ ਪਾਸੇ ਸੇਮ ਹੈ ਕੱਟ ਦਿਓ, ਤਾਂ ਵਿਚਾਲੇ ਕੀ ਬਚ ਗਿਆ ਐੱਮ। ਤਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਉੱਤਰ ਕੀ ਹੈ, ਐੱਮ। ਠੀਕ ਹੈ ਬੇਟਾ, ਤਾਂ ਉੱਤਰ ਕੀ ਹੈ, ਐੱਮ। ਕਲੀਅਰ ਹੋ ਗਿਆ। ਇੱਕ ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ ਚਿੱਤਰ ਅਨੁਸਾਰ 2 ਖੰਭੇ ਨੇ PQ ਅਤੇ RS, ਤਾਂ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿਹਦਾ ਮੁੱਲ ਹੈ, PR ਦਾ, ਬਾਕੀ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਸਮਝ ਲੱਗ ਜੂ ਤੁਹਾਨੂੰ, PR ਦਾ ਮੁੱਲ ਪੁੱਛਿਆ। ਧਿਆਨ, ਆਹ ਸ਼ਕਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਪੁੱਛੀ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਲਾਲ ਲਾਈਨ ਹੈ। ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੋਚੋ ਨੀਚੇ ਕਿੰਨਾ, 15, ਇਹਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਬਣਾ ਲਓ ਬਸ ਜੀ। ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਤੁਸੀਂ ਆਹ ਬਣਾਉਣਾ ਸਿੱਖ ਕੇ ਫਿਰ ਕੋਈ ਦਿੱਕਤ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਤਾਂ ਆਹ ਕਿੰਨਾ ਬਚ ਗਿਆ, 15, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਦੋਨੋਂ ਆਪਸ 'ਚ ਬਰਾਬਰ ਹੋਣਗੇ, ਅਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਐਸ ਲੋਡ ਵੀ ਤਾਂ ਬਰਾਬਰ ਹੋਣਗੇ, ਆਹ ਕਿੰਨਾ ਬਚ ਗਿਆ, 15। ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਦਾ ਦਿਮਾਗ ਹੁਣ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਤਾਂ ਆਟੋਮੈਟਿਕਲੀ ਸਮਝੂ ਆਹ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਕਿੰਨੀ ਬਚ ਗਈ, ਟੋਟਲ ਕਿੰਨੀ ਸੀ, 23, ਵਿੱਚੋਂ ਕੱਢੇ 15, ਪਿੱਛੇ ਕਿੰਨਾ ਬਚ ਗਿਆ, 8। ਬਸ ਜੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਇੱਥੇ ਆ ਗਿਆ, ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੀ ਸਮਕੋਣੀ ਤਿਕੋਣ ਹੈ, ਕਿਹੜੀ ਤਿਕੋਣ ਥਿਰਮ ਲੱਗੂਗੀ, ਪਾਈਥਾਗੋਰਸ, ਕਿਹੜੀ ਥਿਰਮ ਲੱਗਣੀ ਹੈ, ਪਾਈਥਾਗੋਰਸ। ਤਾਂ ਪਾਈਥਾਗੋਰਸ ਥਿਰਮ 'ਚ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, 15² + 8² ਕਿਉਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਹ ਕੀ ਹੈ, ਕਰਨ, ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਹਾਈਪੋਟੀਨਿਊਸ ਵੀ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਤਾਂ 15 × 15 = 225, 8 × 8 = 64, 225 ਦੇ 64 ਕਿੰਨੇ ਹੁੰਦੇ, 299,
299 करिए कि आ गया 17, तो थोड़ा उत्तर कि आ गया पी आर का 17, जिते पी आर नज़र आ रहा उत्तर कि भर दो 17, तो ऑप्शन कि आ गई ऑप्शन नंबर 3। क्लीयर हो गया बेटा। अगे चौथा सवाल है, कहते एक अंकनीतक लड़ी है, सारिया रकम की ने A1 A2 A3 चली जाते A26 तक की ने अंकनीतक लड़ी है, मतलब अंकनीतक लड़ी मतलब जिमें 2 4 6 8 इदा की AP जिन्हों अंग्रेजी की बोलते हैं AP, तो साझा अंतर की इन्हों का D, तो A1 देखो A1 कि आऊगा A4 कि होंगे साझा अंतर तो दिता ही वे A+3D A7 कि A+6D A10 चौथी रकम A+9D, तो सारे ध्यान नाल देखो अंतर कि साझा हूँ जिन्हों कॉमन डिफरेंस बोलते हैं साझा अंतर, मैं डी नाल ही लिखता जा डी साझा अंतर कॉमन डिफरेंस किन्ना है, ध्यान नाल देखो सारे कॉमन डिफरेंस किन्ना है 3D। जो कॉमन डिफरेंस सेम होंगे तो आप बोलते हैं AP की बोलते हैं AP, तो इन्हें आंसर की बन गया साझा अंतर 3D वाली एक अंकनीत लड़ी होंगे, साझा अंतर कितना होगा 3D। वेरी गुड, शाबाश जिहड़े बच्चे करके गए ने। इन्हां विचों किहड़ा कथन सही है, हुण कथन इन्होंने सही पूछा, ध्यान देना कई बार गलत पूछ लेंगे। 2 अपरमेय संख्यावां इरैशनल नंबर दा जोड़ हमेशा की हुंदा है, परमेय हुंदा है, हमेशा नहीं हुंदा। मान लो इरैशनल नंबर एक वर्गमूल 2 है, एक वर्गमूल 3 है, इन्हां दा जोड़ की है अपरमेय ही है, इरैशनल ही है, तो यह कथन सही नहीं है। 2 अपरमेय संख्यावां दा गुणनफल हमेशा की हुंदा, कहिंदे अपरमेय हुंदा, लो जी वर्गमूल 2 गुणा वर्गमूल 2 कितना हुंदा है 2, ये तो अपरमेय है, तो यह भी कथन की हो गया, पहला भी गलत दूजा भी गलत। हरेक वास्तविक संख्या की हुंदी एक परमेय, वास्तविक संख्या लेकिन सारिया नहीं हुंदिया, क्यों, क्योंकि जिहड़ी वास्तविक संख्यावां दी गल करदे उहदे विच बेटा परमेय भी हुंदिया, रैशनल भी हुंदिया, इरैशनल भी हुंदी, हरेक नहीं हुंदी, हरेक वास्तविक संख्या परमेय जां अपरमेय हुंदी है, ये कथन की है ठीक है। तो चौथे कथन तुसीं की लाउणा ठीक लाउणा, फिर भी एक बार आपां तुहानूं अंग्रेजी मीडियम च दिखा दिंदे आ, क्योंकि उत्थे थोड़ा जिहा फर्क हुंदा। सम ऑफ 2 इरैशनल नंबर जिवें दस्सदा तुहानूं, आलवेज रैशनल नहीं हुंदा, इरैशनल भी हो सकदा, इस तरह प्रोडक्ट च पहला भी गलत है दूजा भी गलत है। एवरी रीयल नंबर बेटा जिहड़े हुंदे ने ਉਹ ਰੈਸ਼ਨਲ ਪਲੱਸ ਇਰੈਸ਼ਨਲ ਬਹੁਤ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਤਾਂ ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਆਪਾਂ ਕਥਨ ਨੂੰ ਕੀ ਲਿਖਾਂ ਗਲਤ, ਤਾਂ ਚੌਥਾ ਕਥਨ ਕੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਠੀਕ ਹੈ। ਪੰਜਵਾਂ ਆਪਾਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਮੀਡੀਅਮ 'ਚ ਦੇਖ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਕੀ ਹੈ 2 ਦੀ 4 ਗੁਣਾ 3 ਦੀ 3 ਗੁਣਾ 5 ਦੀ 2, ਬੀ ਕੀ ਹੈ 2 ਦੀ 2 3 ਦੀ ਘਾਤ 4 ਅਤੇ 5, ਸੀ ਕੀ ਹੈ 2 ਦੀ ਘਾਤ 3 3 ਦੀ ਘਾਤ n ਗੁਣਾ 5, ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ HCF ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਮੰਮਾ ਸੱਸਾ ਬਾਬਾ ਕਹਿਣਾ ਕਿੰਨਾ ਗਾ 2 ਦੀ ਘਾਤ 2 3 ਦੀ ਘਾਤ 2 ਗੁਣਾ 5। ਦੇਖੋ ਬੇਟਾ ਜਿਹੜੀ HCF ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, ਮਿਨੀਮਮ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਦੇਖੋ ਦੂਆਂ 'ਚੋਂ ਇਹਦੀ 4 ਹੈ, ਇਹਦੀ 2 ਹੈ, ਇਹਦੀ 3, ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਕਿੰਨੀ ਲੈਤੀ ਹੈ 2, ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਲੈਣੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ 'ਚ ਕਿੰਨੀਆਂ ਘਾਤ 3 4, ਉਰੇ ਕਿੰਨੀ ਹੈ n, ਤਿੰਨਾਂ 'ਚੋਂ ਘੱਟੋ ਤੋਂ ਘੱਟ ਲੈਣੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਘੱਟ ਤੋਂ ਘੱਟ ਕਿੰਨੀ ਲਿਖੀ ਉਰੇ 2, ਆਹ ਵੀ 2 ਤੋਂ ਵੱਧ ਹੈ, ਆਹ ਵੀ 2 ਤੋਂ ਵੱਧ ਹੈ, ਤਾਂ ਕਿੰਨੀ ਬਚ ਗਈ ਬਰਾਬਰ ਹੈ 2, ਤਾਂ ਐਨ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਕਿੰਨੀ ਲਿਖਣੀ ਹੈ 2 ਲਿਖਣੀ ਹੈ, ਸਮਝ ਲੱਗ ਗਿਆ ਬੇਟਾ, ਤਾਂ ਐਨ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਕਿੰਨੀ ਹੈ 2 ਆ। ਇੱਕ ਰੇਖੀ ਬਹੁਪਦ ਦੀ ਘਾਤ ਕਿੰਨੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਲੀਨੀਅਰ ਪੋਲੀਨੋਮੀਅਲ, ਲੀਨੀਅਰ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਬੋਲਦੇ ਆ ਰੇਖੀ, ਕੀ ਇੱਕ ਰੇਖੀ ਬਹੁਪਦ, ਰੇਖੀ ਹੁੰਦੇ ਜਿਵੇਂ ਬੇਟਾ 2x+3, ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਐਕਸ ਹੈ ਦੀ ਘਾਤ ਕਿੰਨੀ ਹੈ, ਸਾਫ ਸਾਫ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ, ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਲਿਖਿਆ ਕਿੰਨੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ 1, ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਆਂਸਰ ਲਾਉਣਾ 1। ਦਾ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਆਫ 0 ਆਫ ਪੋਲੀਨੋਮੀਅਲ, ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਇਹਨੂੰ ਸਹੀ ਕਰਕੇ ਲਿਖੋ, ਇੱਦਾਂ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ 6x+2
तीन नूं बाद चों लिखांगे, पहलां ऐवें लिख लो। जे इक वारी इदां लिख लिया फिर अपना हल सौखा हो जूगा। ठीक है, जदों भाई इदां लिख लिया एक वारी फिर आपां नूं समस्या नहीं आउणी। देखो आ बन गया ए, आ बन गया बी, आ बन गया सी। आपां की लिखना? प्रोडक्ट। प्रोडक्ट का मतलब गुणनफल, गुणनफल अंग्रेजी वाले प्रोडक्ट लिख लियो। की हुंदा वैल्यू? सी वटे ए। सी मतलब माइनस तीन वटे छे, कटदा एक दो, तो वैल्यू कितनी आ गई? माइनस एक वटे दो। तो तुहाडा आंसर है माइनस एक वटे दो, आ वाली वैल्यू ला दे। हाउ मैनी मैक्सीमम नंबर ऑफ सोल्यूशन ए लीनियर इक्वेशन इन वन वेरीएबल कैन है। कोई लीनियर इक्वेशन है एक वेरीएबल वाली, वो किन्ने सोल्यूशन हो सकते हैं? वन वेरीएबल, वन वेरीएबल का मतलब जो एक्सा आई ने एक ही है, जिमें आही दो एक्स जोड़ तीन, ये पुत किन्ने सोल्यूशन हो सकते करके देख लो। माइनस तीन, एक्स की वैल्यू कि आ गई? माइनस तीन बटे दो। होर यदा कोई भी सोल्यूशन नहीं हो सकता। तेरा किन्ने आंसर हो गए? एक। तो कि लाना तुम आंसर एक ते। ये काफ़ी कन्फ्यूजन रही उन्होंने बेटा लिखता, पंजाबी पढ़ लो साफ साफ। एक चल वाली एक रेखी समीकरण वो होंगी जिमें आ लिखद दो चल ने, एक आ चल है एक आ चल, ये की हल होंगे ने? अनंत। लेकिन जो पा लिखा दो एक्स बराबर है पाँच, तो ये किन्ने होंगे ने? एक। हमेशा वास्ते याद रखना हेठ लिखा बिचों केड़ी प्रमेय संख्या है। प्रमेय मतलब रैशनल नंबर। तो देखो पुत साफ साफ नज़र आऊगा तुहानू जदों मगर आ की लिखे तीन पॉइंट एक चार एक एक चार एक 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 चार, मगर डॉट ला दे। डॉट का मतलब पता ही नहीं की चली जाता। इतने भी देखो चौदह फिर एक सौ चौदह फिर एक हज़ार एक सौ चौदह, कुछ होर ही कुछ है तो ये आप नहीं लै सकते। ये अपरमेय पाई अपन सबन पता भी अपरमेय होंगी है। वर्गमूल तीन भी अपरमेय है। हूँ आ गए तीन पॉइंट चौदह, यदा मतलब की तीन सौ चौदह बटे सौ। कई बच्चे समझे आते तीन पॉइंट चौदह का मतलब की है? पाई। यदा कतई मतलब नहीं है। तो तुहाडा आंसर की होगा? तीन पॉइंट चौदह। ये तुसीं टिक ला देनी। हेठ लिखिया विचों केड़ा व्यंजक एक बहुपद है? पोलीनोमियल है। पोलीनोमियल की सीधी परिभाषा यह है जिहड़ी एक्स है बेटा उहदी पावर एक होवे, दो होवे, तीन होवे, मतलब आ ना होवे, माइनस के भी ना हो, मतलब माइनस जा बटिया च ना हो, बोलते हैं बहुपद। समझ लग गई? हुण इन्हां च देखो आ जिहड़ी एक्स है ये यदी एक्स की उपर की लिखा हुआ वर्गमूल, तो यह नहीं हो सकती। ये आ जाओ की लिखा हुआ? दो वर्गमूल एक्स। देखो ये भी वर्गमूल च आ गया, ये भी घट ही, ये भी घट ही। आ कितना लिखा? माइनस छे बटे एक्स। बटे एक्स का मतलब होंगे माइनस छे, एक्स की पावर माइनस एक, एक्स की पावर माइनस एक। मैंने पहले ऐसा माइनस भी नहीं हो सकता, ये भी काट ही, तो की बच गया? पहले ही बच गया। देखने जी वैसे भी क्लीयर सी पर मैं तुहानू होर क्लीयर करता। बिंदु माइनस पांच माइनस तीन दो चलों वाली किन्नियां रेखी समीकरण के हल हो सकते? माइनस पांच ते माइनस तीन। देखो बहु एक किसी चीज़ का हल है, एक किन्नियां ही समीकरण का हल हो सकते। देखो जिमें एक समीकरण दो एक्स जोड़ तीन वाई बराबर चार, ये हल में रस्से किन्ने हो सकते हैं? अनेक। इसी तरह जिहड़ा आ पॉइंट है हल है किसी चीज़ का, यह भी अनेक समीकरण का हल हो सकता है। ठीक है बेटा, तो इतने की लावे आप अनंत, की लावे अनंत। अगला देखो जे कहने दो तिकोणा की ने समरूप ने, मैं बनाई दिना पी क्यू आर, दूजे पासे की है एम एन पी। तो ये कहना चाहते हैं भी जी आप जाएगी ये बराबर है, जी नीचे वाली है वो नीचे वाली के बराबर है, जी साइड वाली है पी आर वो कि बराबर है एम पी के। तो इन चो जी भी तुम समीकरण थोड़े मुताबिक सही लगते हो तुम ला सकते हो। जिम्मे पी क्यू पहला लिखे इन्होंने बराबर एम पी, पी क्यू कितने रखो आप जिते मैं काली जी लैन मारी है, एम पी कितने है
रोंग साइड चला गया तो ये आप नहीं लै सकते तो ये बेटा तुम सारी ऑप्शन चैक कर लियो तो थोड़ी ऑप्शन केड़ी ठीक आऊगी चौथी वाली क्यू आर नीचे वाली एन पी वो भी नीचे वाली तो यह अपनी ऑप्शन लानी है ऑप्शन नंबर चार। संख्यावां दा ग्राफ दो रेखावां ने संख्यावां केड़ियां ने छे एक्स माइनस दो वाई बराबर है माइनस नौ। मैं नौ नूं पहले ही दूजे पासे लै गया नहीं लैके जाऊंगा तां भी कोई दिक्कत नहीं एक्स कटाओ वाई बराबर है कटाओ बार। कई बच्चे कहते सी नहीं लैके ना लैके जाओ कोई समस्या नहीं है सिर्फ इत्थे की देखना ए वन बटे ए टू बी वन बटे बी टू पहले यही देखो छे बटे एक माइनस दो बटे माइनस एक की ये बराबर ने आपस कोई कहना बराबर है नहीं बराबर आता छे है आ दो है बराबर कितों ने जो दे वैल्यू बेटा आपस बराबर नहीं होंगी तो उदो सू की रस्या वै किन्ने हल होंगे ने एक विलखण हल एक विलखण हल का मतलब एक बिंदु तो कट दया ने किन्ने बिंदु कट दया एक अंग्रेजी च भी देख लो कह अंग्रेजी का मुड़के दस नहीं इंटरसैक्टिंग एग्जैक्टली एट वन पॉइंट इको पॉइंट पर कट दें एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल जिन्हों बोलते संपूजी त्रिकोण केड़ी त्रिकोण बोलते हैं संपूजी तो संपूजी त्रिकोण का एरिया की होंगे वर्गमूल तीन बटे चार भुजा का वर्ग इधर अपन दिता कि सोलह वर्गमूल तीन वर्गमूल तिना वर्गमूल तीन की हो गया कट गया तो एरी दो कि बराबर बन गया सोलह गुणा चार सोलह चौके चौंह तो ए कि बन गया चौंह का वर्गमूल कि चौंह का वर्गमूल अठ। कई बच्चे इतों अठ देख के अठ लाए आते हैं पर अठ नहीं है इन्होंने पूछा कि ध्यान देखो नज़र आ रहा इट्स पैरीमीटर पैरीमीटर का मतलब परिमाप भी परिमाप कि होगा तो संपूजित कौन की होंगे देखो इदा नहीं होंगी आ भी अठ आ भी अठ आ भी अठ तो परमाप कि बन गया चौबी अठ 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 तिन्हों जोड़ दो कि होंगे चौबी। अगे देखिए अपना पूरा सोल्यूशन देखिए बचाले ना छड़िए मीन ऑफ बई नंबर जवाज 36 बई नंबर का मीन किन्ना 36 है लेटर ऑन इट इज डिटेक्टेड दैट ए नंबर 88 बाज मिसड एज 44 फाइंड द करैक्ट मीन ऑफ द गिवन नंबर पंजाबी जी भी पढ़ लो बई संख्यावान से मध्यमन कि 36 पता लगे भी एक संख्या 88 नू 44 बढ़ गए 88 बढ़नी सी पढ़ कि गए 44 मतलब घट बढ़ गए। कई बच्चे इदा करते बई गुणा पहला 36 कर लेंगे बई गुणा 36 कि 792 घट कि बढ़िया 44 क्यों 88 का 44 बढ़िया गया ना तो 44 होर जोड़ दो जो मैं 44 जोड़ूंगा कि बन जाओ 836 उन्होंने वंड दो बई ते जो बई ते वंडोंगे तो वंड के कि आंसर आता 38 तो नवा मध्यमन कि आ गया 38 तुम कहो फास्ट फास्ट चा कराता कोई गल नहीं संख्यावान कि ने बई मुल कि बढ़ रहा है 44 दूजा तरीका दस रहा बई संख्यावान ने मुल कि बढ़ रहा 44 का मतलब जो मध्यमान है वह कि बढ़ गया दो बढ़ गया प्लस टू पहला कि 36 दो बढ़ गया कि हो गया 38 तां भी आंसर कि आ गया 38 आ गया क्लीयर हो गया ना वेरी गुड। अंग्रेजी वर्णमाला अचानक एक अखर चुनिया ए व्यंजन होवे व्यंजन मतलब कंसोनेंट मतलब जिहड़े बावल हुंदे ने ए ई आई ओ यू इन्हां चों ना होवे टोटल अखर किन्ने हुंदे 26 विचों ये निकल के 5 किन्ने बच गए 21 किन्ने बच गए 21 किन्नियां चों 26 चों आंसर किन्ना आ गया 21/26 किन्ना गया 21/26 लग्या समझ। अंग्रेजी वाले भी देख लो इन्होंने लिखे ना द प्रोबेबल गैटिंग ए कंसोनेंट उन्होंने बाबल बोलते उन्होंने की बोलते हैं कंसोनेंट फ्रॉम ए गिवन डाटा इफ वी एक्सक्लूड एक्सट्रीम ऑब्जरवेशन एक्सट्रीम जी मान लो 5, 7, 9, 11, 13 एक्सट्रीम छड़ दिए जो एक्सट्रीम छड़ोंगे तो की चीज़ कहने फर्क नहीं पैंदा मोड़ जिन्हों बोलते बौलक मीडियन
मधका, मीन मध्यमान, रेंज विचलन सीमा। हुण देखो किनू फर्क नहीं पैंदा। देखो जे पंज दी बजाय रकम उरे 25 हुंदी जां उरे मान लो 2 हुंदा फिर मध्यमान नूं तां बहुत वड्डा फर्क पै गया सी, क्यों क्योंकि उह कड़ी इक किस्म सी तां मध्यमान नहीं हो सकदा। मीन ते ला दो काटा। बौलक, बौलक कोई रिपीट ही नहीं हो रहा, बौलक नूं भी नहीं आपां लै सकदे। तां जिहड़ी मध्यका गी उहनूं फर्क नहीं पैंदा क्योंकि मध्यका कटदे ही आपां आए हां वी ऐड साइड तों नंबर कटणे शुरू कर दिंदे आ, बिल्कुल सेंटर वाली रकम लैनी है, ऐड साइड ते की है कोई फर्क नहीं पैंदा। ते इत्थे तुहाडा आंसर की सी? मीडियन। की सी आंसर तुहाडा? मीडियन पंजाबी च बोलदे ने मध्यका। जी ऐड साइड दीआं रकमां हटा दीए दोनों पास्यों तां मध्यका की कल्ली जिहनूं कोई फर्क नहीं पैंदा। इफ द सम ऑफ द रूट्स ऑफ द इक्वेशन के एक्स स्केयर प्लस से 6x प्लस 3k इज डबल ऑफ देयर प्रोडक्ट दैन द वैल्यू ऑफ के। पंजाबी जी भी पढ़ लिए। जेकर समीकरण के एक्स स्केयर प्लस 6x प्लस 3k दे मूलों का जोड़फल गुणा का दुगुणा, पहला समीकरण लिखिए के एक्स स्केयर प्लस 6x प्लस 3k बराबर है 0। तेरे बेटा देखो जड़ा अपना मूलों का जोड़ है कहता माइनस बी बटे ए, गुणनफल कहते सी बटे ए, तो माइनस 6 बटे के वो की है जोड़फल की है गुणा तो दुगुणा, मतलब जी गुणा की मूहे की ला दो गुणा कि 3k बटे के, क्योंकि सी की वैल्यू की है 3k, ए की वैल्यू कि के ना के कट गया तो माइनस 6 बटे के बराबर कि आ गया 6 से, के इधरले पासे लै जाओ, 6 न किधर लियाओ निचले पासे। मैं दोबारा लिख देना एक बारी, इतना तक तो समझ लग गया ना, माइनस 6 बटे के बराबर है 6, तो के इधर लै जाओ माइनस 6 बराबर है 6k, 6 नूं इधर लियाओ कहदा होजू बटे का, कई बच्चे का कर लिया जबानी के बराबर कि आ गया माइनस 1, तो के का मुल कि लिखना माइनस 1। ऑप्शन नंबर 2 बड़ा सौखा सवाल है, बीमा सवाल। कहने दिते हुए नंबर ने की ने एक अंक गणित लड़ी AP च ने किड़े किड़े ने माइनस 2 बाई 1 बाई 2 ते 13, तां इहदे विच आपणे वैल्यू लभणी है बाई 1 दी। देखो बड़ा सौखा तरीका आ की हुंदा, एक डी जुड़ जांदा, इस किन्नियां डियां जुड़ियां ने 2, इस किन्नियां डियां जुड़ियां ने 3, तां 13 दे विचों जे मैं माइनस 2 घटा दां तां मेरा वैल्यू किन्नी आऊगी 3 डी, क्योंकि 3 रकमां दा फर्क है ना, उरे एक रकम वधी 2 वधियां 3 वधियां, तां किन्ना बन गया 15, तां डी किन्नी बन गई 15 बटे 3 किन्ना आ गया 5। बस हुण जो डी पता लग गया फिर कोई दिक्कत ही नहीं, माइनस 2 5 वधा दो किन्ना आ गया 3, 5 होर वधा दो किन्ना आ गया 8, लास्ट रकम 13 हैगी हुई है, तां आपणे तों पुछी बाई 2, तां बाई 2 किन्नी बन गई 8, तां बाई 2 दी वैल्यू किन्नी है 8। 21वां सवाल देखो, समीकरण की ने समरूप ने सिमिलर ने। देखो सिमिलर दे विच इक तुसीं थ्योरम कीती है, जेकर दो त्रिकोणा समरूप होण तां उहनां दे खेत्रफल दा अनुपात उहनां दीआं संगत भुजावां दे वर्गां दे अनुपात दे बराबर हुंदा। उही आपां लवांगे भुजावां किहड़ियां किहड़ियां, के ई बटे ए आर, के ई बटे ए आर, इहदा की लैणा वर्ग, किहदे बराबर है खेत्रफलां दा अनुपात। बस जदों तुसीं आह चीज़ लिख ली तुहाडा सवाल हो गया। आह 12 दा स्केयर है, नीचे की है ए आर दा स्केयर, उरे की है 16 बटे 25, सारे पास वर्ग हटा दो, 12 बटे ए आर बराबर है 4 बटे 5। हुण ए आर दा मुल कढ़ना, ए आर नूं इत्थे लै जाओ 5 बटे 4 दूजे पास लै, तो ए आर किन्ना बन गया 12 गुणा 5 बटे 4, 4 एकम 4, 4 तीए 12, तो की बच गया 3 गुणा 5 किन्ना हुंदा 15, तो ए आर दा मुल किन्ना आ गया 15। स्क्रीनशॉट ले लिया करो, ए आर दा मुल किन्ना 15, जिथे 15 नज़र आउंदा पा दो। ठीक है बेटा, हुण अगे देखो
संख्यावां दा कहिंदे जोड़ किन्ना होगा, इहदा फार्मूला एक जोड़ दो जोड़ तीन जोड़ एन, तो सिंपल फार्मूला एन गुणा एन जोड़ एक उस ते एक वध बटे दो, एन गुणा एन जोड़ एक बटे दो, बस जिथे तुहानूं नज़र आउंदा ला दो आ पिया। ठीक है बेटा, तेईवें सवाल च बड़ी कन्फ्यूजन सी, सारे जने पूछिया की उन्होंने बी सी। देखो बेटा ये प्रॉपर्टी कि लगती है, जेकर दो तिकोणा समरूप होण सिमिलर होण तां उन्हां दीआं भुजावां दा अनुपात भी की हुंदा बराबर हुंदा। हुण आपां नूं की दे रख्या आ जिहड़ी लाइन है वह ए वाली लाइन दे की है समान अंतर है। हुण जो लाइन आ समान अंतर ने तां आ कोण की हो गया सांझा हो गया, आ वाला कोण बराबर आ वाले कोण दे, क्यों संगत कोण कोरसपोंडिंग एंगल, आ वाला कोण ए वाले कोण दे बराबर, जो तीनों कोण बराबर हो गए तो तिकोणा की हो गया साम, तो भुजावां दा अनुपात की हो गया बराबर। किहड़ियां तिकोणा लैणी है ए डी ई, दूजी किहड़ी लैणी है ए बी सी, तो इहदे विच जिहड़े भुजावां आंदे किहड़ी बंदे दो बटे पंज, दूजी जी किहड़ी बंदे तीन बटे जिहड़ी कढ़नी है बी सी, इहदे बटे आ इहदे बटे आ, मतलब पूरी पूरी लैनी है ए डी बटे ए बी लैनी है। कई बार आपां हुंदा भी बी डी लैनी है, बी डी भी लै सकते हो पर इत्थे आपां की लवांगे ए बी, बस इहनूं गुणा इहदे नाल इहदे गुणा इहदे नाल, दो गुणा बी सी बराबर तीन पंजे पंद्रह, तां बी सी दी वैल्यू किन्नी आ गई पंद्रह बटे दो, पंद्रह नूं दो ते वंडीए सभ नूं पता किन्ना हुंदा साढ़े सत्त, सत्त पॉइंट पंज, तां आंसर की सी नंबर चार सत्त पॉइंट पंज। हेठ लिखिया विचों केड़ी संख्या अपर में, अपर मतलब हुंदा इरैशनल, अपर में दा मतलब कहिंदा इर रैशनल, तो इस क्लीयर कट नज़र आ रहा पहली संख्या की है इर रैशनल, तो केड़ी संख्या अपर में है, थोड़ी बिच दी आ गई सी दिक्कत दो वर्गमूल तीन, क्लीयर इहदे विच कोई दिक्कत ही नहीं है। ठीक है बेटा, बाकी तुसी चैक कर सकते हो वर्गमूल तीन, देखो इहदे विच वर्गमूल तीन माइनस दो माइनस वर्गमूल तीन है, ये माइनस माइनस कट जाना की बच गया माइनस दो, जिहड़ी की है प्रमेय संख्या। इस तरह वर्गमूल सोलह किन्ना हुंदा चार प्रमेय बन गई, इहनू भी जदों हल करोंगे ये भी की बन जू चार घटाओ पंज बराबर माइनस एक बन जू, तो सिंपल इहदा आंसर की ला देना पहला ला देना। जेकर मध्यमान एक्स होवे मध्यका की होवे एम होवे, मध्यमान का मतलब मीन, मध्यका का मतलब मीडियन, बौलक का मतलब मोड़, तो किहड़ा फार्मूला, देखो बेटा ये फार्मूला ही है, ये कोई मेरे एडे दसन वाली गल नहीं है, सबनों पता भी जोड़ा बौलक हों कि बराबर हों तीन मध्यका एम मत माइनस दो एक्स, तो तुम ऑप्शन कि ला देनी ऑप्शन चार ला देनी। अगे एक दो घाती समीकरण मूल, मूल का मतलब जीरोस रूट्स अंग्रेजी बोलते हैं रूट्स, किन्ने ने एक ते तीन ने, हुण जी एक ते तीन ने तो जोड़ किन्ना हो गया चार, गुणा किन्नी होगी एक ते तीन दी करके देख लो तीन, हुण बटे ला दो एक आउंदा ना तेरे, मतलब जी ए दी वैल्यू किन्नी होगी दोनों पास देखो नीचे एक, तो ए किन्ना गा एक, बी किन्ना गा बी दे मूहरे माइनस भी है तो बी दी वैल्यू किन्नी बन गई माइनस फोर, तो सी दी वैल्यू नज़र आ रही है आ सी है किन्ना गा तीन, ए बी सी पता लग गए बस हूँ तो तुम्हें पता ही है ए किन्ना सी एक, बी किन्ना माइनस चार, सी किन्ना तीन, तो समीकरण की बन गई एक्स री दो माइनस चार एक्स प्लस तीन बराबर है जीरो, एक्स री दो घटाओ चार एक्स प्लस तीन बराबर है जीरो, तो ऑप्शन लानी है दो। एक तो लैके पंजाह तक अचानक संख्या चुनी गई, इसकी की संभावना कि चुनी हुई संख्या तीन चार का गुण जो होगी मतलब मल्टीपल होगी, एक तो लैके पंजाह तक तीन चार, पहले तीन चार का की लवेंगे आप एल सी एम कि होंगे बारह, तो तीन चार के गुण जो लिख लो बारह चौबी छत्ती अड़ताली ट्वेल्व ट्वेंटी फोर थर्टी सिक्स फोर्टी एट किन्ने बन गए चार, किन्निया चोने पंजा चो कट दा कटा दो किन्ना का दो बटे पच्ची,
तो थोड़ा आंसर किन्ना गया 2/25 आप नंबर 3। थोड़ा जहा फास्ट चल रहा ये भी ज़्यादा समा ना लगे थानू। एक थैली विच एक्स चिट्टियां गेंदा ने 22 लाल ने ते जेड की ने ब्लू ने। एक गेंद बाहर कढ़ी नीली होवे की होवे ब्लू ब्लू च की सी जेड ते बटे किन्ना का तिना दा जोड़। मेरे दसण वाली गल नहीं सी तुहानू सबनू आउंदा ये तो ऑप्शन किन्नी सी ऑप्शन नंबर 3 किन्नी ऑप्शन लाउणी ऑप्शन नंबर 3। के दा मुल पता करो जदों उहदा एक रूट किन्ना है 2 की दा ए दा इनू बराबर रखो 0 ते वैल्यू एक्स की किन्नी भर दो जिन्ना तुहानू सिफर दिता है जा रूट दिता है 2 2 2 जोड़ के 2 जोड़ 7 2 2 4 4 2 8 2 के जोड़ 7 बराबर है 0 तो 2 के बराबर किन्ना हो गया 7 ते 8 उधर लै जाओ 15 माइनस से तो के दी वैल्यू किन्नी आ गई -15/2। स्क्रीनशॉट लै लो के बराबर है -15/2 ठीक है बेटा। कहिंदे आशा कोल 1 रुपए के 2 रुपए के सिक्के ने कुल सिक्कियां की गिनती किन्नी है 50। इन्हें एक बार तुम स्क्रीनशॉट लै लो पेपर का सारे का किरी पेपर ही नहीं होंदा तुहाडे कोल नवें बच्चे की गल है लै लिया ठीक है। हुण आशा कोल 1 रुपए के 2 रुपए सिक्के ने कुल किन्ने सिक्के ने 50 ने तो उन्हां दी बनदी कुल कीमत किन्नी है 75। बड़ा सौखा है एक नूं आपां मन लैने एक्स 2 दे सिक्के नूं मन लैने आपां वाई हुण दोनों का जोड़ किन्ना 50 तो जे कीमत दे मुताबिक देखिए 1x हुण 22 की है 2 रुपए का सिक्का है ये किन्ने बन गए 75 वैल्यू दे मुताबिक। हुण जे दोनों जो माइनस कर दिए एक्स ने एक्स कट गया 22 चो 2 y घटाइए -22 -25 माइनस ना माइनस कट गया तो y दे मुल किन्ना आ गया 25। हुण 2 रुपए के सिक्के किन्ने ने 25 टोटल किन्ने सी 50 तो 50 चो 25 कट दो किन्ना आ गया 25। 1 रुपए के सिक्के भी किन्ने ने 25 ने ते 2 रुपए के सिक्के भी किन्ने ने 25 ने 1 रुपए के सिक्के भी 25 2 दे भी 25 तो कोई 25 25 50। हुण जे वैल्यू दे मुताबिक देखिए फिर की बन जू 1 रुपए के किन्ने ने 25 2 रुपए के किन्ने बन गए 25 25 50 किन्नी बन गई 75। अंकनीतक लड़ियां ने 7 17 27 37 47 दा 17वां पद की होवेगा 17वां पद 17th नंबर ए किन्ना है 7 डी किन्ना है 17 घटाओ 7 = 10 पूछिया की ए 17 की हुंदा फार्मूला ए जोड़ 1 घट 17 तो 1 घट 16 तो 7 जोड़ 16 × 10 किन्ना बन गया 7 × 160 किन्ना आ गया 167 तो वैल्यू किन्नी लैनी है 167। क्लीयर हो गया। दो घाती समीकरण है वो अडरेटिक इक्वेशन है वो की है एक पूर्ण वर्ग है स्केयर है स्केयर मतलब जिमें इदा की इक्वेशन है होल स्केयर है बराबर की है 0 खोल के लिख लो चाहे खोल के की बन जाते 4x² + 12x + 9 इदा की इक्वेशन है की है वो एक पूर्ण स्केयर होल स्केयर परफेक्ट स्केयर तो ये जोड़े मूल होणगे किदां दे होणगे इहदी मूल कढ़ीए तां की बन जू -3 -3/2 दो बारी। हुण तुसीं वेखो जिहड़े मूल आए ने की आए ने बराबर मूल की ने बराबर इक्वल लिखना की लिखना इक्वल। 33वें च पुछिआ बौलक वर्ग किहड़ा होवेगा मोड़ जी च सब तो वध ने सब तो वध की च ने 120 130 किन्ने ने 15 क्यों वध ने क्योंकि ये किन्ने ने 15 ने तो आंसर किन्ना लाना है सैकेंड 120 130 क्लीयर हो गया। किन्निया 3 अंकी संख्यावां 11 नाल वंडियां जांदियां ने 3 अंकी कितों शुरू हुंदे 3 अंकियां 100 तो जांदे किन्ने तक ने 999 तक परंतु आपां लैणे 11 ते वंडी जांदी तो सब तो पहली संख्या जिहड़ी 11 ते वंडी जांदी किन्नी 110 तो सब तो वड्डी जिहड़ी वंडी जांदी किन्नी 990 तो इहनू मैं की मन्नूंगा हुण ए की है मेरा ए एम
ਤਾਂ ਏ ਐੱਨ ਦਾ ਫਾਰਮੂਲਾ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, ਏ ਜੋੜ ਐੱਨ ਘਟਾਓ ਇੱਕ ਡੀ, ਅੰਤਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਡੀ ਕਿੰਨਾ ਬਣ ਗਿਆ 11। ਬਸ ਇਸ ਫਾਰਮੂਲੇ ਦਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਨਾ 990 ਬਰਾਬਰ ਏ ਕਿੰਨਾ 110, ਐੱਨ ਘਟਾਓ ਇੱਕ, ਡੀ ਕਿੰਨਾ ਸੀ 11, ਇਹਨੂੰ ਇੱਧਰ ਲਿਆਓ ਘੱਟ ਗਿਆ ਕਿੰਨਾ ਬਣ ਗਿਆ 880। ਆ 11 ਨੂੰ ਵੀ ਵੰਡ ਦਿਓ ਨਾਲ ਹੀ, ਜਗ੍ਹਾ ਦੀ ਸ਼ੋਰਟੇਜ ਹੈ, ਐੱਨ ਘਟਾਓ ਇੱਕ, 11 ਨੂੰ ਕੱਟਿਆ ਕਿੰਨਾ ਆ ਗਿਆ 80, ਤਾਂ ਐੱਨ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਕਿੰਨੀ ਬਣ ਗਿਆ, ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਇੱਧਰ ਸੀ ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਇੱਧਰ ਲਿਆ ਕੇ ਜੋੜ ਦਿਓ, 80 ਜੋੜ ਇੱਕ ਕਿੰਨਾ ਬਣ ਗਿਆ 81, ਤਾਂ ਆਂਸਰ ਕਿੰਨਾ ਆ ਗਿਆ 81। ਕਲੀਅਰ ਹੋ ਗਿਆ ਬੇਟਾ, ਸਕਰੀਨਸ਼ੋਟ ਲੈ ਲਓ ਕਿੰਨਾ ਆਂਸਰ ਹੈ 81। ਉਂਝ ਵੀ ਕਈ ਬੱਚੇ ਸਿਆਣੇ ਨੇ ਇੱਦਾਂ ਵੀ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਆ, 990 ਚੋਂ ਸਿੱਧਾ ਹੀ 110 ਘਟਾ ਦਿਉ ਕਿੰਨਾ ਆ ਗਿਆ 880, 11 'ਤੇ ਵੰਡ ਦਿਉ ਕਿੰਨਾ ਆ ਗਿਆ 80, ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਜੋੜ ਦੇਣਾ ਤਾਂ ਕਿੰਨਾ ਬਣ ਜਾਂਦਾ 81। ਸਿੱਧਾ ਫਾਰਮੂਲਾ, ਮੱਧਕਾ ਵਰਗ ਮੀਡੀਅਨ ਕਲਾਸ ਕੱਢਣਾ, ਮੀਡੀਅਨ ਕਲਾਸ ਵਾਸਤੇ ਪੁੱਤ ਕੀ ਹੁੰਦਾ 10 ਤੋਂ 20, 20 ਤੋਂ 30, 30 ਤੋਂ 40, 40 ਤੋਂ 50 ਅਤੇ 50 ਤੋਂ 60 ਲਿਖਣਾ। ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ 'ਚ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜੋੜ ਕਰਦੇ ਹਾਂ 90, 90 ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨੇ ਜੋੜੇ 50, 140, ਫਿਰ 60 ਜੋੜੇ ਕਿੰਨਾ ਬਣ ਗਿਆ 200, ਫਿਰ 280, ਫਿਰ 50 ਜੋੜੇ ਕਿੰਨਾ ਬਣ ਗਿਆ 330, ਆਹ ਰਕਮ ਲਿਖੀ ਵੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਸੰਖਿਆ ਲੈਣੀ ਹੈ 330 ਦਾ ਅੱਧਾ ਕਰ ਲਓ ਪਹਿਲਾਂ, ਕਿੰਨਾ ਦਾ 165, ਤਾਂ 165 ਤੋਂ ਜਿਹੜੀ ਵੱਡੀ ਆ ਉਹ ਦੇਖੋ 200, 200 ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕਿਹੜਾ ਨੰਬਰ ਹੈ 30, 40, 165 ਜਦੋਂ ਆ ਜਾਂਦਾ ਤਾਂ ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਲੈਣੀ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਤੇਰਾ ਆਂਸਰ ਕਿੰਨਾ ਆ ਗਿਆ 30 ਤੋਂ 40, ਤਾਂ ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਕੀ ਬਣ ਗਈ ਮੀਡੀਅਨ ਕਲਾਸ, ਤਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਸ਼ਨ ਹੈ 30 ਤੋਂ 40। ਉਮੀਦ ਹੈ ਵੀ ਸਲਿਊਸ਼ਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਸੰਦ ਆਇਆ ਹੋਊਗਾ, ਜੇ ਚੰਗਾ ਲੱਗਿਆ ਲਾਈਕ ਅਤੇ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਦਿਓ, ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸਿਓ ਕਮੈਂਟ ਬਾਕਸ 'ਚ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕਿੰਨੇ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਠੀਕ ਰਹੇ। ਓਕੇ ਬੇਟਾ, ਥੈਂਕ ਯੂ, ਬਾਏ ਬਾਏ।